हम लोग इसको साफ करके इसको दोबारा से असेंबल करेंगे। जैसे कि पिछली वीडियो में मैं आपको थोड़ा सा बता दूँ कि पिछली वीडियो में हमने आपको बताया था कि इसको किस तरीके से डिसमेंटल करते हैं। ये रहे इसके सारे पार्ट्स, हमने पिछली वीडियो में इसको डिसमेंटल किया था और आज हम इसको वॉश करके ये हमारे पास मिट्टी का तेल है, मिट्टी के तेल से इसको वॉश करेंगे सारे पार्ट्स को, फिर उसके बाद इसको दोबारा असेंबल करेंगे। अच्छा, हमें टूल्स की कौन कौन सी ज़रूरत पड़ती है ये मैं आपको बता देता हूँ अभी। प्लास, नो प्लास और एक ही एल। दैट्स इट। जाम हो जाता है जिसकी वजह से ये हीट अप खा जाता है, लेकिन ये फिर भी अभी चलने के लायक है क्योंकि ये अभी अंदर से जला नहीं है पूरी तरीके से। पांचों के पांचों पिस्टन जो है मैंने इसमें
आइकन दबा दें। और अगर आपके पास कोई टॉपिक है